एक खतरनाक बॉडी बिल्डर ज्यादा स्ट्रांग होता है या भारी भरकम काम करने वाला कंस्ट्रक्शन वर्कर? मजाक से हटके इस वीडियो में साथ में जानते हैं। सबसे पहले बॉडी बिल्डर के हाथ में थमाया गया 50 किलो का बार, जिसको इसने मोड़ दिया और इसी 50 किलो के बार को कंस्ट्रक्शन वर्कर ने मक्खन की तरह मोड़ दिया। नेक्स्ट 60 किलो बॉडी बिल्डर ने इसको भी मोड़ दिया। कंस्ट्रक्शन वाला तो बाहुबली है, इसको भी मोड़ दिया। अब बारी है 80 किलो की। हाँ, बॉडी बिल्डर के पसीने तो निकले लेकिन मोड़ दिया। कंस्ट्रक्शन वर्कर तो लंच में लोहा खाता है, इसीलिए इसको भी मोड़ दिया। 100 किलो में बॉडी बिल्डर का दम निकल गया लेकिन मोड़ नहीं पाया। लेकिन कंस्ट्रक्शन वाले का देखने से पहले अगर आप भी बॉडी बिल्डर नहीं हो तो इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लो। लाइक और सब्सक्राइब वही करेगा जो नॉर्मल इंसान है, बॉडी बिल्डर नहीं। वेल, मान गए कंस्ट्रक्शन वर्कर को बिना मसल्स के इसने 100 किलो मसल दिया। चलो कमेंट्स में बताओ आप कितना वेट उठा सकते हो।